सब दोस्तों का, और थैंक्स उन सब भाइयों का जिन्होंने सपोर्ट किया, और सॉरी उन दोस्तों के लिए जिन्होंने मुझे बार बार मैसेजेस किया, यार आप अपनी प्रोग्रेस नहीं दिखा रहे, बर्ड्स की ओवरव्यू नहीं दे रहे। तो यार मैं आपको वही बताने लगा हूँ। ये देखें अभी भी मेरे तकरीबन सब के सब केजीज़ खाली पड़े हैं। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखें, रीज़न ये है कि बस थोड़ा बिजी था, मैं बर्ड्स की तरफ टाइम नहीं दे पा रहा था, तो उनको मैंने अलग एक छोटी कॉलोनी में शिफ्ट कर दिया था, वो ये है। और काफ़ी हद तक बर्ड्स मैंने सेल कर दिए थे। अभी आप देख रहे हैं कि ये सारे बर्ड्स मेरे ये केजीज़ खाली हैं। तो अभी मैं सोच रहा था कि तकरीबन 1 महीना हो गया, मेरे पास टाइम भी है, तो 1 बाय 1 मैं दोबारा इनको केजीज़ में शिफ्ट करने लगा था। तो सोचा उन दोस्तों के लिए एक वीडियो बना लेता हूँ जो भी बिल्कुल शौक़ को नया स्टार्ट कर रहे हैं। उनको ये नहीं पता लगता कि पेयरिंग कैसे करनी है, कितने टाइम तक वो रिज़ल्ट देगा, कब तक वो अंडे बच्चे करेगा, कितना खर्चा आएगा, कैसे ये हॉबी बिज़नेस की तरफ जा सकती है कि नहीं जा सकती। तो यार ये छोटी छोटी बातें जितनी भी हैं ना, ट्राई करूँगा कि मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूँ, और जितनी चीज़ें हैं ना वो शेयर करूँ आप लोगों को, जितना मुझे पता है। तो सबसे पहले यार मैं आपको बताता हूँ कि आपने जो काम करना है, जब पेयरिंग करने लगना है, सबसे पहले आपने ये करना है, जो आपके बर्तन है ना पॉट्स, उनको धोना है सही तरीके से। किसी भी जो है जरासीम का कोई भी चीज़ हो सकती है, जैसे आप डेटोल इस्तेमाल कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। अभी सब के सब बर्तन मैंने धो के इधर रखे हैं। उसके बाद एक और चीज़ बताऊं कि सब दोस्तों को पता है कि पहले मैं बॉक्स यूज़ कर रहा था, ये बड़े में। अब मैं आपको बता देता हूँ यार, ये को जब मैं अलग कर रहा था ना, तो ये को 5-7 पेयर थे जिनके नीचे अंडे थे, तो उनको मैंने रहने दिया था, और बाकी पेयर्स के भी मैंने अंडे इनके नीचे शिफ्ट कर दिए थे। तो बस अब इनमें से तकरीबन सब के चिक्स निकल आए होंगे, सिवाय इस एक पेयर के, क्योंकि इसके अंडे मैंने सबसे लास्ट में फोस्टर किए थे। बाकी सब के नीचे चिक्स वगैरह हैचिंग स्टार्ट हो गई होगी एग्स की। अच्छा मैं बताने लगा, तो सबसे पहले यार आपने बर्तन वगैरह धो लिए, उसके बाद केज की सफाई करनी है आपने। ये केज भी आप देख सकते हैं गंदे हुए हैं, और मैं अभी बॉक्स की बजाय मटकियों की तरफ मूव ऑन हो रहा हूँ। ये देख सकते हैं, ये मैंने कुछ मटकियाँ बनवाई हैं, ये पड़ी हुई हैं। ये अभी उनकी वो लटकाने के लिए, हैंग करने के लिए बाइंडिंग वायर का इस्तेमाल कर रहा हूँ। और जो मैंने मटकियाँ बनवाई हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये ऊपर स्टैंप हो गई है चैनल की, नीचे मेरा नंबर हो गया, और RT एवरेज हो गया। एंड ये इस तरीके से हैंग करने वाली, आराम से इसको पकड़ा, हैंग कर लिया, और आराम से इसको पकड़ के निकाल लिया केज के अंदर से। उसके बाद मैं आप लोगों को इसका मटकी का साइज़ भी बता देता हूँ। इसका तकरीबन जो इसका डाया है ना, डायामीटर मतलब इसकी जो चौड़ाई है, ये 2 फुट है। देखने में तो आपको इतनी नहीं लग रही, मैं कोई मटकी पकड़ के आपको दिखा देता हूँ अभी। ये देखें, एग्जैक्ट 2 फुट इसका डाया है। ये चीज़ देख सकते हैं अभी आप, ठीक है। तो ये ठीक ठाक डाया होता है, और जो आम हमारी मटकी यूज़ होती है वो ये होती है साइज़, ठीक है। इसका तकरीबन अभी आप डिफरेंस इन दोनों में खुद ही देख सकते हैं कितना डिफरेंस है साइज़ में, ठीक हो गया। बाकी यार मैं जैसे स्टार्ट करता हूँ, मैं आपके साथ एक एक चीज़ डिस्कस करूँगा। वीडियो लेंथी हो रही है, तो कोशिश मेरी यही होगी कि आप लोगों को एक एक चीज़। तो फ्रेंड्स अभी आप देख सकते हैं कि मैंने केजीज़ की सफाई कर ली है, और मटकियाँ भी वहाँ पे लगा ली हैं। जो पानी वाले बर्तन है वो मैंने अभी उल्टे रखे हुए हैं, और दाना वगैरह मैंने उनमें डाल दिया हुआ है, ठीक है। अब जो हमारा अगला स्टेप है वो इनकी पेयरिंग करना है। तो चलें मैं इनकी पेयरिंग करता हूँ, फिर आपके साथ आगे से वीडियो शेयर करता हूँ।
अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 50 पेयर्स की मैंने पेयरिंग कर ली है बजरीज के। इसमें कुछ ये हैं और कुछ इस साइड पे। ठीक हो गया यार। बेसिक जो मेरा पर्पज़ है ना वो मैं ये ट्राई करूँगा कि एक प्रॉपर इन पेयर्स की फिजिबिलिटी बनाऊँ और प्रैक्टिकली मैं बताऊँ कि यार कितना इनसे अर्न आउट हो सकता है, कितना लॉस होता है, कितना खर्चा आता है। मतलब जो कुछ रियल में हो रहा होगा उसको मैं अपने जो मैंने फिजिबिलिटी बनाई होगी उसके साथ कंपेयर करूँगा कि किस हद तक फिजिबिलिटी हमारी ठीक साबित होती है कि नहीं होती। तो काफ़ी हद तक मतलब जो नए कमर्स हैं उनके लिए हेल्पफुल साबित हो सकता है ये। अभी बजिस की तो हो गई है, अब लव बर्ड की करनी है। ये कुछ कॉमन लैटिनो के पीसीज हैं। उनका वही तरीका है कि एक मटकी लगा देनी है कोई सी भी, जो पेयर अंदर जाएगा मतलब वो पेयर है उसको आपने चेक कर लेना मेल और फीमेल का। लाइक अभी मैंने ये एक पेयर अलग किया है, ये मटकी तो मैं उतार दूंगा, इनको साफ एक मटकियाँ दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ आज की जो वीडियो है वो आप लोगों को पसंद आई होगी। और अगर आप लोग चाहते हैं कि मज़ीद मैं इस तरह की इसको एक प्रॉपर एक लेसन के थ्रू इसको चलूँ, मीन क्या जैसे इसकी दाने पानी का वीकली क्या खर्चा है इनका, और उसके बाद इनकी सेल आउट जो मैंने करनी है जब इनका फर्स्ट क्लास आता है, प्रॉपर आप लोग चाहते हैं तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। और इंशाल्लाह फिर मैं उसके ऊपर वीडियो बनाने की ट्राई करूँगा कि हर वीक मैं इनके ऊपर कोई ना कोई वीडियो बना के आप लोगों के साथ शेयर करूँ। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।